सब्सक्राइब कीजिए केपीए चैनल को और दबाइए इस बेल आइकन को लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। दोस्तों, इसका क्विक रिव्यू करते हैं। ये है पोर्ट्रोनिक का पोस्ट 2। चलो इसकी ओपनिंग की जाती है। सॉरी, एक्चुअली अभी मैं पढ़ा था कमेंट, उसमें एक भाई के साथ ऐसा हुआ है कि उसके साथ बिल नहीं भेजा, जबकि मेरे पास तो आराम से आया हुआ है बिल। चलो अच्छा है, ये रहा, अच्छे से पैक्ड है। खुल गया तो देखिए पोस्ट 2। इसमें ओटीजी का समझ नहीं आता। जैसे इसमें दिया होता है कि इसमें आप ओटीजी लगा सकते हो, पर जैसे मैं ट्राई किया तो कोई ओटीजी कनेक्ट ही नहीं हुआ, पता नहीं क्यों, समझ नहीं आया। ये रहा आपके सामने पोर्ट्रोनिक का पोस्ट 2। बिल्ड क्वालिटी अच्छी है इसकी, और मैं पहले वाला मंगाया था उसमें कुछ डैमेज भी था अंदर, यहाँ पे ही था, अब तो नहीं है, अब तो सारा कुछ ठीक है। उसमें 3 क्रैक दिख रहे थे लाइन वाई, यहीं पे बीच में, जस्ट बीच में। ये तो पूरा सही है। और तो उसमें कुछ गैप वैप भी था यहाँ पे, ऐसा कुछ ये नहीं है, ये तो सारा अच्छे से है। और देखते हैं इसमें क्या आया है। इसमें है केबल है, एक मैनुअल है, एक ऑक्स केबल है, इसकी चार्जिंग केबल मेरे को ठीक लगी सबसे बेटर, क्योंकि मजबूत है और लेंथ भी अच्छी है इसकी। नहीं तो एक्चुअली छोटी छोटी केबल आती हैं ज़्यादातर, इसकी लेंथ अच्छी है। बिल्ड क्वालिटी भी ठीक है, मतलब केबल की ऐसी नहीं है, और ये भी ठीक ही है, मतलब इतनी मजबूत नहीं है पर चलेगी। बेसिकली उनसे तो सही है, लंबी तो होती हैं और अच्छी भी हैं केबल, ऐसी नहीं है मतलब बेकार हो के लगेंगे कुछ दिनों में ख़राब हो जाएंगी। ये इसका मैनुअल रहा। इसमें दिया है सारा कुछ, आप देख ही रहे होंगे। इसकी वॉल्यूम मतलब ठीक है, पर जैसे 5 वोल्ट, वो सॉरी 3 और 3 मतलब 6 वोल्ट कम पड़ जाता है। नहीं तो शायद सिंगल स्पीकर होता तो अच्छी होती, क्योंकि वो ज़्यादा आवाज़ देता। एक इसमें क्लिप आती है इसको लटकाने के लिए, यूज़ के लिए। तो दोस्तों ये हो गया सारा आपके
सामने दिखा दिया हूँ मैं आपको। ये रहा, चलो ऑन करके दिखाता हूँ आपको मैं इसे। ये इसका फ्रंट लुक, ये बैक, सॉरी उल्टा है, इधर से फ्रंट है, देख सकते हो आप। ब्लूटूथ मोड, इसकी 2 बैटरी चार्ज हैं अभी। बैटरी इंडिकेटर है एक तरह से। ये पेयरिंग के लिए चालू है, स्टार्ट हो चुका है। इसमें डुअल स्पीकर हैं, एक तो इधर है एक इधर है। मतलब समझ नहीं आता ये यहीं नज़दीक क्यों दिए हैं। एक को इधर भी तो दे सकते थे, फिर यहाँ दे सकते थे, पर ये दोनों आसपास में हैं। और एक सबवूफर है जो तो पीछे है ही। चलो अब इसको कनेक्ट करता हूँ मैं। किस फोन से करूँ, मेरे पास फोन कहाँ है, एक्स्ट्रा कहाँ गया भाई। हाँ इसमें है। आ गया, ये कनेक्ट हो रहा है। इसमें हाँ जैसे एक ये और है कि मतलब आपको एंड्रॉयड में मतलब बैटरी दिखाएगा नहीं फ़ोन में। मतलब जो एक्चुअली और ब्लूटूथ आते हैं उनका मतलब इंडिकेट दिखा देता है आपको फ़ोन के ऊपर ही नोटिफिकेशन में एक तरह से कि कितनी और बैटरी इसकी रह रही है। इसकी आपको इसमें ही देखनी पड़ती है कि इसमें कितनी है। जो भी बटन कुछ क्लिक करोगे आप तब दिखा देगा कि हाँ आप इसकी 2 बैटरी चार्ज हैं। ये देखो दिखा रहा है ऐसा कुछ। चलो साउंड चेक किया जाता है अब। इसकी वॉल्यूम मैं फुल कर लेता हूँ। ये इसकी वॉल्यूम फुल है। फिर कोई देखेगा नहीं। चलिए टेक केयर, मिलते हैं फिर से।